तालुक्यातील हात्रु गाव आहे आणि या गावालगत काही गावातील सतत चार महिन्यापासून पूर्णतः वीज बंदच आहे आपली समस्या आपले दुःख घेऊन तेथील लोक शंभर ते दीडशे किलोमीटर गाठून डोंगराळ रस्त्यावरून स्वखर्चाने कोणी मोटरसायकलने कोणी बसगाडीने तर कोणी कसे आपले दुःख अचलपूर येथील महावितरण कार्यालय मुख्य अभियंता साहेब यांना भेटून चर्चा करून निवेदन देऊन हम अभी मेड़घाट से पूरे सर्पन्ण सर्पन्ण के पदाधिकारी सरपंच संगठना सरपंच गांव के नागरिक यहाँ परतवाला अभियंत कार्यकारी की यहाँ भेट दिए और यहाँ पिछले चार महीने से मेड़घाट में बिजली का आहाकार मचा है और यहाँ के प्रदीप अंधारे सर इनसे बातचीत किए और जल्द से जल्द नौ से दस तारीख के अंदर मेलघाट की जो बिजली समस्या को हल करने के लिए हतरू ग्राम पंचायत में आएंगे और वहाँ के लोगों से लोक अदालत के तौर पर यहाँ पे लोगों से सवाल करेंगे बिजली क्यों खंडित है इस मांग को लेकर आज पूरे मेलघाट के जनता आज अभियानता कार्यकारी पर धड़किया और यहाँ के अधिकार से सीधे सीधे सवाल किया कि मेलघाट क्यों अंधेरे में है हमारा अधिकार है कि हम छोटी सी लाइट सी भी वंचित की है यहाँ प्रश्न लेकर पूरे आदिवासी यहाँ पर में, अचलपुर ऑफिस में धड़क मुहिम के तौर पर आज का मोर्चा यहाँ पर लाए और जनता को लाइट की सुविधा दिए ऐसा उनसे निवेदन दिए और हमारे आश्वासन पूरे करने का उन्होंने मान्य किया अपने दुखने की सतत चार महिन्यापासून आम्ही अंधारात आहोत आमची लहान लहान मुलं आहेत त्यांचे शाळेत जाणे अवघड झाले आहे कारण शाळा गावाच्या बाहेर आहे साहेब आणि शाळेतून घरी यायला अंधार होतो वेळेवर बस किंवा इतर वाहने मिळत नाही घरात म्हातारे आहेत मोबाईल चार्ज नसल्यामुळे आरोग्य विभागाशी संपर्क करणे कठीण होते रमेश नमस्कार ग्राम पंचायत सदस्य आत्रो का पिछले तीन महीने से हमारे आत्रो में बिजली नहीं थी तो हमने सात तारीख को अंधारे साहब जो अचलपुर में बैठते हैं उनसे मैं मुलाकात करने गई कि सर हमारे यहाँ पे बिजली नहीं तो उन्होंने कहा था कि भाई अभी आगे ये सात दिन में ठीक करेंगे और उसी के साथ ये भी कहा था कि हम अभी चौदह तारीख को गांव में आएंगे देखेंगे क्या परिस्थिति है तो कहाँ पे फॉल्ट फॉल्टे वो दुरुस्त करेंगे तो उन्होंने आज तारीख है तो एक दिन लेकिन आए है और सब देखे हैं ऐसा पॉजिटिव चर्चा भी हुई है ये और उन्होंने कहा कि और अच्छा दुरुस्त करने को जो वायरस के तो है, पोल के तो दुरुस्त करने के लिए और आठ है दस दिन तो लगेंगे उसके बाद में कोई ये नहीं आएंगे करके कहा है अभी या समस्येकडे लक्ष देण्यासाठी मी आणि माझा समुदाय अचलपूर मुख्य अभियंता साहेब यांना निवेदन देण्यात आले ते हत्रू गावात वीज सुरू करण्यासाठी